हाय दोस्तों, फिर से आपका एक बार और स्वागत है। ये माइक्रोवन बजाज का है, ठीक है। ये पैनल आया था पहले हमारे पास, इसका टच ख़राब हो गया था, इसको हमने स्विचिंग किया है, ठीक है। जब टेक्नीशियन लेके गया है तो इसका नो स्टार्ट का प्रॉब्लम है। दोबारा आया था तो हमने चेक किया, स्टार्ट बराबर हो रहा है, तो उनसे तो नहीं हुआ है। अभी हमारे पास आया है और देखते हैं ये स्टार्ट क्यों नहीं होता है, ठीक है। माइक्रोवेव चालू किया और इसमें पानी डालते पहले, इसलिए कि बगैर पानी का हम लोग चालू नहीं करते हैं, अंदर कुछ होना चाहिए। ये माइक्रो दबाने का, 1 मिनट दबाने का और स्टार्ट करने का। टेक्नीशियन सही बोल रहा है, ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो इसके माइक्रो ओवन के अंदर प्रॉब्लम है, इस पैनल में प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी देखते हैं क्या है। इसका डोर स्विच है ना, बराबर लॉक नहीं हो रहा है, इसके लिए स्टार्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। इसका कुछ सेटिंग का प्रॉब्लम है, इससे अब हम सेटिंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। इसका अभी तो डोर बराबर लॉक हो रहा है, ठीक है। इसका लगता है लाइट भी गया हुआ है। अभी इसको वापस हम स्टार्ट करेंगे और हम स्टार्ट कर रहे हैं। ये लोगो आ गया, समझ जाओ कि स्टार्ट हो गया है। इसका अभी फ़ैन नहीं चल रहा है और बल्ब नहीं जल रहा है। ये भी हम देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। जो मेन प्रॉब्लम इसका था स्टार्ट नहीं होने का, वो हो गया है और हीटिंग भी चालू है। अभी ये इसका टाइमिंग ख़त्म होने तक इंतज़ार करते हैं। इसका फ़ैन पे और बल्ब पे सप्लाई चेक करें। फैन पे सप्लाई नहीं आ रहा है, बल्ब पे चेक करो, यहाँ है ना बल्ब। बल्ब पे भी सप्लाई नहीं आ रहा है, तो देखते हैं पानी हीट हुआ या नहीं। पानी भी हीट नहीं हो रहा है, ठीक है। इसका और भी कुछ प्रॉब्लम है, वो भी चेक करते हैं। इसमें नो हीटिंग का भी प्रॉब्लम है, तो इसका मैग्नेट्रॉन भी ख़राब है, इसे हम रिप्लेस करेंगे, हीटर एलिमेंट। फैन ऑन हो गया है, इसका बल्ब अभी ऑन नहीं हो, लगता बल्ब भी ख़राब है। इधर सुन दे, हदीस चालू है, क्या वो बनाने बैठा है इधर। बल्ब पे वोल्टेज आ रहा है, इसका अंदर इसका बल्ब भी ख़राब है, इसका बल्ब भी रिप्लेस करेंगे। देखते हैं इसका हीटिंग हो रहा है कि नहीं। देखते हैं, 32 से 30 सेकंड है। टाइमिंग ऑफ हो गया है, देखते हैं पानी गर्म हुआ कि नहीं। पानी तो गर्म हो गया है। अब इसका एक बार और चेक करेंगे बल्ब चेंज करके। इसका बल्ब चेंज कर दिए हैं, वापस देखते हैं टाइमिंग सेट करके और स्टार्ट। चलो, बल्ब भी ऑन हो गया है। इसका हीटर एलिमेंट का भी प्रॉब्लम था, फ़ैन भी वर्क नहीं कर रहा था, नो स्टार्ट का भी प्रॉब्लम था, सब सॉर्ट आउट हो गया है, ठीक है। धन्यवाद।